अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी आज की वीडियो नए फार्मर्स के लिए है। जो नए फार्मर हैं वो मेरी ये बात नोट कर लें कि आपने सबसे पहले 5 गलतियां नहीं करनी है। ये 5 गलतियां वो गलतियां हैं जो नए फार्मर को लॉस की तरफ लेके जाती हैं। सबसे पहले नंबर पे है सस्ती समझ के बीमार जानवर ख़रीदना। दूसरे नंबर पे है जानवर की नस्ल ना देखना, बकरी की नस्ल ना देखना। मतलब है कुछ बकरियां होती हैं जो कम दूध देती हैं, कुछ बकरियां होती हैं जो ज़्यादा दूध देती हैं, कुछ बकरियां होती हैं वो कम ग्रोथ करती हैं, कुछ ज़्यादा ग्रोथ करती हैं। इसलिए नस्ल चेक करके जानवर ख़रीदा करें। और तीसरे नंबर पे आता है जानवरों की प्रॉपर वैक्सीनेशन, क्योंकि जानवरों की वैक्सीनेशन भी सबसे लाजमी है। और चौथा पॉइंट आता है कि जानवरों का चारा, जानवरों को चारा टाइम पे देना है और इसका ख़ास ख्याल रखना है कि हर वक्त हरा और ताज़ा चारा उनको देना है। जानवरों के चारे का ख़ास ख्याल रखना है। और हमारा पांचवा और सबसे अहम पॉइंट ये है कि जो दोस्त फार्मिंग शुरू करते हैं तो वो कहते हैं कि हमें प्रॉफिट नहीं हो रहा। 1 मंथ में 2 मंथ में प्रॉफिट नहीं आता। प्रॉफिट आता है प्रॉपर वर्क से, प्रॉपर काम से। और बिज़नेस में इंतज़ार लाजमी है। ये नहीं कि बिज़नेस आपने आज शुरू किया आपको कल प्रॉफिट देगा। मेरे कहने का मकसद ये नहीं है कि आपको प्रॉफिट नहीं होगा, प्रॉफिट होगा लेकिन प्रॉपर टाइम से होगा, प्रॉपर वर्क से होगा। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे ज़हूर बलोच गोट फार्म फेसबुक पेज को और टिकटॉक चैनल को फॉलो करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें ताकि हमारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। और अगर आप गोट फार्मिंग करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।